दोस्तों, एक सुबह के समय पोस्टमैन आता है। तब कुत्ता उसकी आवाज सुनकर गुस्सा हो जाता है और भौंकता हुआ उसे वहां से भगा देता है। तेरे नाम का कुत्ता पालो साले। फिर से पोस्टमैन दूसरे दिन आता है और वो कुत्ता फिर से उस पर गुस्सा हो जाता है और उसे डरा कर वहां से भगा देता है। तभी एक भेड़ कुत्ते को देख लेती है और उसके मन में एक आइडिया आता है। वह भेड़ कुत्ते को पोस्टमैन बना देती है और किसी एक भेड़ को कुत्ता बना देती है और फिर कुत्ता बनी भेड़ पोस्टमैन बने कुत्ते पर हमला कर देती है, जिससे कुत्ते को सब समझ आ जाता है। फिर कुछ दिनों बाद जब वो पोस्टमैन आता है तब कुत्ता बड़े प्यार से उसका स्वागत करता है। दोस्तों, वीडियो अच्छा लगे तो एक लाइक जरूर कर देना।